आप रोड पे चलते किसी भी ट्रक वाले को नशेड़ी बोल देते हो, क्या आपको पता है वो नशेड़ी क्यों बना है? इसके पीछे का सही रीजन है डर और नींद। इन दोनों चीजों से बचने के लिए ड्राइवर को नशेड़ी बनाया जाता है। जब वह ड्राइवर एक गाड़ी सीखता है, जब उसका उस्ताद उसको गाड़ी सिखाता है, तो उसको साथ ही साथ नींद भी उसकी खत्म करता है, जिसके लिए उसको थोड़ी थोड़ी बुक्की या फीम की डोज दी जाती है, जो नशे का पदार्थ है। इसी नशे की वजह से ड्राइवर 24 घंटे और रातों को जाग पाता है और अपनी जान को दांव पे लगा के मंडी लगाता है, जिससे आपकी मटर गाजर आलू खा पाते हो। सो ट्रक वालों की रिस्पेक्ट ये करो, उन्हें नशेड़ी मत कहा करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।